Hello, 8th standard. Let us start with not let us start, actually we already started our geography lesson number 2, right? In that we finished the topic about land, right? Land ke baare mein hum already pad chuke hain. So let us continue in this video with these 4 topics. First one is conservation of land resources, then we will talk about soil, okay? Now talking about conservation of land resources, it is on, if you have your textbook, please you all can open your textbook on page number 11, okay? On page number 11, we have our last 4 lines related to conservation of land resources, okay? Now, conservation of land resources, growing population and their ever-growing demand has led to the large-scale destruction of forest cover and arable land. Arable land, that is agricultural land, okay? And has created a fear of losing this natural resource. See, बहुत problem होती है अगर land एक जगह से दूसरी जगह move on हो जाए. Okay, it creates a lots of problem. Right, how problem? See, and another thing is growing population. See, जितना ज़्यादा population grow हो रहा है, land का उतना ही use हो रहा है. And land का जितना ज़्यादा use होगा, land उतनी ही ज़्यादा यहाँ पर deforest होते जाएगी. That is, people obviously to satisfy their need, the people go on cutting trees and all. So deforestation होता जाएगा. And if people will go on setting up industries, so that land will become that land will not be of use of related to agriculture also. Okay, agriculture ke related bhi wo land nahi reh payega. So matlab banjar ho jayega aur banjar land to fir use mein nahi aa sakte, right? Iske liye kafi natural resource jo hai wo khatam ho jayega. Okay. Therefore, the present rate of degradation of land must be checked. Afforestation, land reclamation, regulated use of chemical pesticide and fertilizer, and checks on overgrazing are some of the common methods used to conserve land resources. Land ko sambhal ke rakhna bahut zaruri hai. और लैंड को संभाल के रखने के लिए अनदर वी कैन टेल प्रेजेंट रेट ऑफ डिग्रेडेशन ऑफ लैंड मस्ट बी चेक्ड. ओके, दैट इज किस तरह से लैंड मूव हो रहा है या किस तरह से लैंड को हम संभाल के रख सकते हैं, दैट ऑल वी कैन टेक केयर ऑफ. अंडरस्टूड? दैट इज आइदर वी कैन गो ऑन ग्रोइंग मोर ट्रीज. सी, ट्रीज ज़्यादा ग्रो करने से क्या होगा, मिट्टी मूव नहीं होगी, और जब मिट्टी सॉइल मूव नहीं होगी तो फर्टिलिटी नहीं जाएगी. दैट इज व्हाट वी विल स्टडी इन दीज टॉपिक्स. अंडरस्टूड? डिग्रेडेशन ऑफ सॉइल एंड कंजर्वेशन मेजर में हम यही पढ़ने वाले हैं कि मिट्टी को भी संभाल के रखना बहुत जरूरी है. ओके, देन सी, ओवर ग्रेजिंग ना हो, कहीं पर फॉरेस्टेड एरिया है तो वो फॉरेस्टेड एरिया में ज़्यादातर वी कैन टेल ग्रास और बुशेस एनिमल्स के द्वारा ज़्यादातर ना खाए जाएं, क्योंकि यू नो बुशेस एंड ऑल आर ऑल्सो समवेयर, इट इज़ ऑल्सो हैबिटेट ऑफ सर्टेन इंसेक्ट्स एंड एनिमल्स, राइट? इंसेक्ट्स और एनिमल्स के हैबिटेट है वो भी. ओके, सो दैट इज़ वॉट, ग्रास और बुशेज भी ओवर ग्रेस ना हो, दैट वन हैव टू सी, राइट? Now, on your page number 12, we have one topic, that is landslides. Now, if I'm talking about landslides, this is case study which you can do it. You just go on reading and you have to see the situation. Okay? Here, if I talk about landslides, so talking about landslides, landslide kya hota hai? You can see here picture, like kai baar because of very heavy wind, या बिकॉज ऑफ ड्यू टू हैवी रेन, ड्यू टू वेरी फास्ट फ्लो ऑफ वाटर, उसकी वजह से जब माउंटेन का कुछ हिस्सा ऊपर से टूट कर नीचे गिरे, उस वक्त वही हिस्सा इफेक्ट नहीं होगा,
जहाँ जहाँ वो बिग रॉक लगेंगे वहाँ वहाँ पूरा ही धरती पूरी इफेक्ट होगी। अब माउंटेन पे से अगर कुछ गिरेगा, नो वन कैन बी एबल टू स्टॉप दैट। तो जिसकी वजह से काफ़ी हाउसिंग, काफ़ी शॉप्स, काफ़ी एरिया, एग्रीकल्चरल एरिया जो है वो सब डिफेक्ट होता जाएगा, वो सब नॉन यूजेबल रह जाएगा, ओके, बिना यूज के रह जाएगा। सो धरती को संभालने के लिए दैट इज लैंड रिसोर्स को हमें संभालना बहुत जरूरी है। अंडरस्टूड? कंस्ट्रक्शंस गोइंग ऑन, सी अगर हम इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज की कंस्ट्रक्शंस करते हैं, इट इज़ नॉट दैट के हम वो कंस्ट्रक्शंस हम एनी वेयर कर सकते हैं। यू नो वी हैव टू टेक प्रॉपर परमिशन ऑफ गवर्नमेंट, देन गवर्नमेंट गिव परमिशन, गवर्नमेंट ऑल्सो सी लैंड के ऑन विच लैंड योर पीपल आर गोइंग टू कंस्ट्रक्ट योर फैक्ट्री और इंडस्ट्री। क्योंकि फैक्ट्री और इंडस्ट्री आप एग्रीकल्चरल एरिया में नहीं कर सकते, क्यों? दैट इज़ एग्रीकल्चरल एरिया में अगर एक बार फैक्ट्री बन गई तो वहाँ पर दोबारा एग्रीकल्चरल एक्टिविटी नहीं हो पाएगा। सो और दूसरा, फैक्ट्री और इंडस्ट्री अगर आपको सेटअप करना ही है, इट शुड बी सेटअप फार अवे फ्रॉम सिटी, बिकॉज फैक्ट्री इंडस्ट्री प्रोडक्शन प्रोसेस, देयर विल बी सो मैनी पॉल्यूशंस एग्जिस्टिंग फ्रॉम दैट इंडस्ट्रीज एंड ऑल, राइट? सो काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं जिसको ध्यान में रखकर हमें हमारी लैंड को बचाना जरूरी है। अंडरस्टूड? नेक्स्ट वन, टॉकिंग अबाउट सॉयल, सॉयल दैट इज अवर नेक्स्ट टॉपिक ऑफ टुडेज वीडियो। सॉयल की बात करें तो द थिन लेयर ऑफ ग्रेनी सब्सटेंसेस कवरिंग द सरफेस ऑफ द अर्थ इज कॉल्ड सॉयल। इट इज क्लोजली लिंक्ड टू ऑल टू लैंड। सी इफ यू हैव योर टेक्स्ट बुक यू कैन सी दिस पिक्चर। ऊपर की ही जो लेयर है, धरती की ऊपर की जो लेयर है, वो लेयर में सॉयल अवेलेबल है और वो सॉयल हमें क्रॉप्स ग्रो करने में हेल्पफुल है, ओके? अब ये सॉयल, इट इज़ नॉट ओनली हेल्पफुल फॉर अवर क्रॉप्स ग्रोइंग, इट इज़ इवन हेल्पफुल दैट इट गिव्स अस सो मैनी मिनरल्स एंड ऑल ऑल्सो। काफ़ी मिनरल्स भी पाए जाते हैं सॉयल में से, ओके? इट इज़ क्लोजली लिंक्ड टू लैंड। लैंड फॉर्म्स डिटरमाइन द टाइप ऑफ सॉयल। सॉयल इज मेड अप ऑफ ऑर्गेनिक मैटर्स, मिनरल्स एंड वेदर्ड रॉक्स फाउंड ऑन द अर्थ। दिस हैपन्स थ्रू द प्रोसेस ऑफ वेदरिंग। द राइट मिक्स ऑफ मिनरल एंड ऑर्गेनिक मैटर मेक्स द सॉयल फर्टाइल। सी अलग अलग एरिया वाइज सॉयल भी अलग अलग देखने को मिलेगी, राइट? If you see soil around your house, I don't think you will see sandy soil over there. Okay, sandy material, like beaches पर जो soil है वो completely अलग soil है, आपके surrounding में जो soil है वो completely अलग है, fields में most probably alluvial soil होता है जिसमें fertility बहुत होती है, जिसमें crops बहुत अच्छे से grow हो सके, right? Then मूविंग ऑन, अगर माउंटेनियस एरिया की बात करें तो माउंटेनियस एरिया में भी कई अलग अलग क्रॉप्स, सॉरी कई अलग अलग तरह की हमें सॉयल देखने को मिलेगा, यस? सो बहुत सारी अलग अलग एरियाज के अकॉर्डिंग सॉयल होती है। नाउ सॉयल बनती कैसे है, नेक्स्ट इज फैक्टर्स ऑफ सॉयल फॉर्मेशन। सी सॉयल बनना इज नॉट ईजी एंड फास्ट प्रोसेस, सॉयल बनना कोई फास्ट प्रोसेस नहीं है, मैनी ईयर्स सॉयल बनने को लग जाते हैं। कैसे? यू नो देयर इज पेरेंटल रॉक्स, पेरेंटल रॉक्स मतलब जब बड़े बड़े रॉक्स ड्यू टू फ्लो ऑफ वाटर या ड्यू टू वी कैन टेल ड्यू टू स्पीड ऑफ एयर, उसकी वजह से जब रॉक्स एक जगह से दूसरी जगह मूव होते हैं तो इट लेफ्ट पार्टिकल्स बिहाइंड। वो जब वो मूव ऑन होते हैं तो उनके छोटे छोटे पार्टिकल्स रह जाते हैं, और जब छोटे छोटे पार्टिकल्स रह जाते हैं दैट मिक्स विद मिनरल्स। मिनरल्स क्या? सी यू नो इफ आई टॉक अबाउट ट्रीज एंड ऑल, अगर मैं ट्रीज की बात करूँ तो ट्रीज धरती पर ही होंगे, राइट? अब ट्रीज में से जो लीव्स गिरेंगे तो वो जो लीव्स हैं या फिर उसकी स्टेम्स हैं या फिर क्या रूट्स हैं, ये ट्रीज अगर हम कट कर दें तो रूट्स तो वही रहती है, राइट? ये रूट्स, ये लीव्स, ये
किसी भी रीजन की वजह से मर जाते हैं, वो धरती पर एज इट इज रहते हैं. तो वो जब कन्वर्ट होते हैं मिट्टी में, व्हेन इट गेट ट्रांसफॉर्म, इट क्रिएट्स बायोटिक एंड अबायोटिक मिनरल्स. वो मिनरल्स जब पेरेंटल रॉक के साथ मिक्स होते हैं, तब फाइनली सॉइल फॉर्म होता है. अंडरस्टूड? जहाँ पर ट्रीज, लीव्स, स्टेम्स वगैरह काफ़ी मिलेंगे, उस जगह पर आपको जो सॉइल है वो काफ़ी फर्टाइल मिलेगी. ओके, लाइक अगर बीचेस पर देखें तो बीचेस पे जो सॉइल है वो फर्टाइल नहीं है, क्योंकि बीचेस पर इतने ट्रीज नहीं है. अंडरस्टूड? सो सॉइल का फॉर्मेशन, नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट. ओके, द मेजर फैक्टर्स ऑफ सॉइल फॉर्मेशन आर द नेचर ऑफ द पेरेंट रॉक एंड क्लाइमेटिक फैक्टर्स. अदर फैक्टर्स आर द टोपोग्राफी, रोल ऑफ ऑर्गेनिक मटीरियल्स एंड टाइम टेकन फॉर द कंपोजिशन ऑफ सॉइल फॉर्मेशन. ऑल दीज डिफर फ्रॉम प्लेस टू प्लेस. सी, ऑर्गेनिक मटीरियल्स दैट इज डेड बॉडीज ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स, वो जब पेरेंटल रॉक्स के रिमेनिंग पार्टिकल्स के साथ मिक्स होता है तो सॉइल फॉर्मेशन होता है, बट इट इज अकॉर्डिंग टू डिफरेंट एरियाज. क्यों? क्योंकि हर एक डिफरेंट एरिया में डिफरेंट वेदर है. अंडरस्टूड? और जब वेदर डिफरेंट होता है तो ऑब्वियसली वहाँ का जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज भी होंगी वो भी डिफरेंट होंगी. आपने देखा होगा, और यू माइट हैव स्टडीड इन लोअर क्लासेस इन ज्योग्राफी टॉपिक स्पेशली, क्रॉप्स, डिफरेंट क्रॉप्स आर ग्रोन इन डिफरेंट एरियाज. अंडरस्टूड? लाइक वीट एंड मेज, वी कैन नॉट ग्रो ऑन सैंडी एरिया. सैंडी एरिया में नहीं हो सकता. वो हो सकता है जहाँ पर रेनफॉल होता हो और जहाँ पर जो मिट्टी है वो फर्टाइल हो. अंडरस्टूड? सो अलग अलग एरिया की मिट्टी जो है वो वेदर के ऊपर भी डिपेंड होता है उसका फॉर्मेशन. देन नेक्स्ट वन इज डिग्रेडेशन ऑफ सॉइल एंड कंजर्वेशन मेजर्स. सी, डिग्रेडेशन ऑफ सॉइल दैट इज सॉइल का अनफर्टाइल होना. एक तो फर्टाइल सॉइल होती है जो काफ़ी काम लगता है, लेकिन जब सॉइल एक जगह से दूसरी जगह मूव होती है तो उसकी फर्टिलिटी कम हो जाती है. दैट क्रिएट्स डिग्रेडेशन. अंडरस्टूड? यू माइट हैव हियर्ड वर्ड सॉइल इरोजन. इरोजन मतलब क्या? कि सॉइल जब एक जगह से लाइक सपोज एक सिंपल एग्जांपल दो, यू माइट हैव सीन फील्ड्स. आपने फील्ड्स देखे होंगे, लाइक दिस इज फील्ड, राइट? ओके, एंड दिस इज अनदर फील्ड. अब ये जो फील्ड है, यू माइट हैव सीन स्मॉल बॉर्डर्स ऑन फील्ड. आपको बॉर्डर्स दिखाई देंगी फील्ड में, राइट? या तो उस बॉर्डर्स पर ग्रासेस होंगे, राइट? काफी सारे ग्रास होगा उस बॉर्डर पर, या तो उस बॉर्डर पर ट्रीज ग्रो किए होंगे. यस और नो? ओके, व्हाई दिस हैपेंस? ये ट्रीज या ये ग्रास या फिर ये बॉर्डर बनाने की क्या जरूरत है? ऑब्वियसली ये फील्ड मेरा है, ये फील्ड उसका है, वो भी बॉर्डर से पता चलता है. लेकिन फील्ड के अंदर जो सॉइल है वो बहुत ही फर्टाइल होती है, क्योंकि वहाँ पर फर्टिलाइजर्स यूज किए जाते हैं, वहाँ पर वाटर यूज किया जाता है, जिसकी वजह से वो सॉइल की फर्टिलिटी बहुत ही अच्छी होती है नेक्स्ट क्रॉप ग्रो करने के लिए, राइट? अगर ये छोटी छोटी बॉर्डर्स ना बनाई जाए तो जब रेन होगी तो रेन के साथ साथ जब पानी ये फील्ड से बाहर बहेगा उस वक्त मिट्टी भी उसके साथ बाहर जा सकती है. यस, वेयर एज अगर ये बॉर्डर्स बनी हो तो जो मिट्टी है वो बाहर नहीं जा सकती. अंडरस्टूड? अगर ऊपर अपर लेयर दैट इज अगर मिट्टी बाहर जाती है, मूव होती है, उसको सॉइल इरोजन बोलते हैं. अंडरस्टूड? यहाँ पर बॉर्डर्स बन गए हैं, बॉर्डर्स में जो मिट्टी है वो सेफ है, क्योंकि मिट्टी अब मूव नहीं होगी, मिट्टी उसी फील्ड में रहेगी. दैट कम्स टू कंजर्वेशन मेजर्स, मिट्टी को कंजर्व करके रखना. अंडरस्टूड? लेट अस सी व्हाट इट इज रिटन. सॉरी, सॉइल इरोजन एंड डिप्लेशन आर द मेजर थ्रेट्स टू सॉइल एज अ रिसोर्स. एज आई टॉक्ड अबाउट इरोजन दैट इज मूविंग सॉइल पार्टिकल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. ओके, बोथ ह्यूमन एंड
natural can lead, both human and natural factors can lead to soil erosion or degradation of soil. Factors which lead to soil degradation are deforestation, overgrazing, overuse, and chemical fertilizers and pesticides, rain wash, landslides, and floods. ये क्या है? That is जब soil degrade कब होती है, soil में जो कमी पाई जाती है वो कब पाई जाती है, या तो कोई लैंडस्लाइड हो या फील्ड्स में केमिकल फर्टिलाइजर यूज किया हो. बिकॉज केमिकल इज वन टाइप ऑफ पॉइजन फॉर यू नो वी यूज फर्टिलाइजर टू किल स्मॉल इंसेक्ट्स सो दैट इंसेक्ट्स शुड नॉट गेट स्टिक विद अवर क्रॉप्स. क्योंकि अगर इंसेक्ट्स क्रॉप तक जाएंगे तो वो क्रॉप को धीरे धीरे खा जाएंगे, राइट? तो वो क्रॉप्स को ना कुछ हार्म पहुँचाए तो वी यूज फर्टिलाइजर्स. देर आर टू टाइप्स ऑफ फर्टिलाइजर्स, ऑर्गेनिक एंड केमिकल. ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स आर लाइक आइदर यू कैन टेल काउ डंग या वेजिटेबल पील्स एंड ऑल, राइट, विच टेक्स टाइम टू बी कन्वर्टेड इन टू फर्टिलाइजर. बट अगर हम केमिकल फर्टिलाइजर की बात करें तो इट इज़ अवेलेबल इन मार्केट एंड इट गिव्स वेरी फास्ट रिजल्ट. अंडरस्टूड? लाइक अगर हम बात करें, इवन डॉक्टर्स के डिफ्रेंशिएट करें, देर इज आयुर्वेदिक आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट काफ़ी टाइम लेता है, राइट, रिकवर करने में, वेर एज विद दिस प्राइवेट हॉस्पिटल्स एंड ऑल. ओके, उसी तरह से है जो केमिकल फर्टिलाइजर है वो जल्दी रिएक्ट करता है. बट केमिकल फर्टिलाइजर से हमें जल्दी रिएक्शन मिलेगा बट वो हमारी सॉइल को भी खराब करेगा, वो हमारी सॉइल को डिग्रेड करेगा. अंडरस्टूड? सो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो सॉइल फिर क्रॉप ग्रो करने के लिए नहीं रहेगी. अंडरस्टूड? सो दैट काइंड ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स एंड ऑल. पेस्टिसाइड इज ऑल्सो इंसेक्ट किलिंग ओनली, दैट सो दैट अवर क्रॉप शुड रिमेन प्रोटेक्टेड. ओके, सम मेथड ऑफ सॉइल कंजर्वेशन इज लिस्टेड बिलो. सॉइल कंजर्व करने के लिए कुछ मेथड्स हैं, लेट अस रीड दोज मेथड्स. फर्स्ट वन, मल्चिंग. द बेयर ग्राउंड बिटवीन प्लांट इज कवर्ड विद अ लेयर ऑफ ऑर्गेनिक मैटर लाइक द स्ट्रॉ. इट हेल्प्स टू रिटेन सॉइल मॉइस्चर. सी, अगर एक ग्राउंड है, इट्स लाइक सपोज वी हैव वन ग्राउंड, और अगर ये ग्राउंड के सराउंडिंग में ट्रीज हैं तो ये ट्रीज क्या हेल्प करेंगे, ग्राउंड की जो मिट्टी है, जो सॉइल है, वो मूव नहीं होगी. क्यों मूव नहीं होगी? क्योंकि ये ट्रीज जो है वो सॉइल को अपनी रूट्स के साथ और अपने लीव्स के साथ रोकेंगे. अंडरस्टूड? सो वो जो ग्राउंड की मिट्टी है वो वही रहेगी. मतलब इन शॉर्ट, वी कैन गो ऑन ग्रोइंग ट्रीज सो दैट अवर सॉइल शुड रिमेन प्रोटेक्टेड, दैट इज मल्चिंग. अंडरस्टूड? नेक्स्ट वन, काउंटर बैरियर्स. स्टोन, ग्रास, सॉइल आर यूज टू बिल्ड बैरियर्स अलॉन्ग काउंटर्स. Trenches are made in front of barriers to collect water. See, what is counter barriers? That is, we can tell this only, ke field mein, like yahan par agar hamara ek field hai, to field mein hume kuch aisa protected cover banana chahiye jisse hamari soil move na ho. Understood? और ट्रेंचेस, वी कैन टेल फील्ड के साइड में अगर हम कुछ एक ऐसा कैनाल टाइप हो जिसमें पानी रह सके, क्योंकि वो पानी क्या करेगा, इट विल इंक्रीज अंडरग्राउंड लेवल ऑफ वाटर के फील्ड को, अंडरग्राउंड में भी पानी अवेलेबल होगा. अंडरस्टूड? उससे भी सॉइल काफ़ी फर्टाइल होगी. देन रॉक डैम. रॉक्स आर पाइल्ड अप टू स्लो डाउन द फ्लो ऑफ वाटर. This prevent gullies and further soil loss. So rock dam मतलब अगर हमें soil को रोकने के लिए, जहाँ पर बहुत सारे rocks होंगे वहाँ पर भी soil move नहीं होगी. क्यों? क्योंकि rocks also help to protect this. Rocks also help
help to conserve soil. Understood. Next one is terrace farming. Now talking about terrace farming, so you can see terrace farming here in this picture 2.5, right? Terrace farming ki agar baat kare, broad flat steps or terraces are made on the steep slopes so that flat surfaces are available to grow crops. They reduce surface runoff and soil erosion. See, mountainous area mein agar humne jagah pe hai, there are many crops which are grown in mountainous areas also, right? On mountainous area, if we see that okay, we have mountain like this, to hum us mountain pe agar hum, if we can see, if we can make like this, okay, ye terrace farming hogi mountain pe. Itni itni jagah par crop grow hogi aur yahan pe border banayi jayegi ki wahan se erosion hokar niche na jaye. Understood. Mostly if I talk about tea plantation and coffees and all these coffees and tree plantations are also going on in mountainous area. Mujhe pata hai Assam side pe tea plantation bahut hai. Kyun? Maybe they might be doing with these terrace farming and slanting, kyunki wo jo crop hai wahan par pani khada nahi rehna chahiye. पानी अगर ऊपर से बहे तो उनकी रूट्स को पहुंच कर पानी आगे बढ़ना ही चाहिए. Understood. So that can come in terrace farming. Okay. Next one, intercropping. Different crops are grown in alternative rows and are sown in different times to protect the soil from rain wash. So इंटरक्रॉपिंग दैट इज अगर हम क्रॉप्स को टर्न बाई टर्न चेंज करते रहेंगे तो उससे भी क्या होगा, सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो मेंटेन रहेगी. अंडरस्टूड, दैट इज इंटरक्रॉपिंग. नेक्स्ट वन, कॉन्टर प्लगिंग. यू कैन सी कॉन्टर प्लगिंग पिक्चर ऑल्सो हेयर, दैट इज फिगर नंबर 2.6. प्लगिंग पैरेलल टू द कॉन्टर ऑन द हिल स्लोप टू फॉर्म अ नेचर बैरियर for water to flow down the slopes. That is what see. एक तरह से natural barriers बनाए जाते हैं like mountainous area पर, like it is almost similar with terrace farming only. Understood. Next one is shelter beds. What is shelter beds? You can see 2.7 figure. It gives us in the coastal and dry regions, rows of trees are planted to check the wind movement to protect soil cover. So soil cover को protect करने के लिए यहाँ पर एक line में in one row beaches are made. Understood? तो वो जो sorry trees are grown. So वो जो rows में trees grow की जाती हैं, that also help to stop movement of soil. Understood this degradation of soil. And next is conservation measures. Okay, next topic is water, but I'll stop here only. We will discuss about water in our next video. Just go through this much. I will upload pages also in this. Over here we have one diagram also of soil which will give you easy idea formation of soil. Understood? So just go through these pages which I will upload on PDF with this video and do reading it properly. Okay everyone, thank you.